अरे अरे बच्चों, ये देखो, ये यहाँ पे क्या है। देखो देखो बच्चों, ये तो मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली है। अरे ये यहाँ क्यों पड़ी हुई है? चलो बच्चों, इसको सीधा कर देते हैं। अरे ये देखो बच्चों, इस ट्रॉली के नीचे तो ड्राइवर बैठा हुआ है, और वो भी इतने बड़े बड़े टायर लेकर। देखो देखो बच्चों, ये तो मिनी ट्रैक्टर के टायर हैं। अरे ड्राइवर, तुम यहाँ ट्रॉली के नीचे क्यों बैठे हुए थे? ओहो, मैं क्या बताऊं आपको। मेरे फोर्ड ट्रैक्टर को बदमाश उठा कर ले गए। वो सब लोग मुझ पर हमला करने वाले थे, इसलिए मैं यहाँ ट्रॉली के नीचे छुप गया। देखो देखो बच्चों, इस ड्राइवर के फोर्ड ट्रैक्टर को तो बदमाश लोग उठा कर ले गए। देखो, यहाँ फोर्ड ट्रैक्टर के पीछे वाले टायर और ट्रॉली रह गई है। चलो चलो ड्राइवर, आप हमारे साथ चलो। हमारे जॉन डियर और फोर्ड ट्रैक्टर को हम लेकर चलते हैं। चलो ट्रॉली में बैठ जाओ, और आपका फोर्ड ट्रैक्टर हम उन बदमाशों से वापस लेकर आते हैं। चलो ड्राइवर। अरे अरे ड्राइवर, रुको रुको, ये देखो, हमारे आगे ये क्या आ गई। देखो देखो बच्चों, यहाँ तो इतने बड़े बड़े टायर पड़े हुए हैं। अरे बच्चों, इतने सुंदर और बड़े टायर किसके हो सकते हैं? अरे ये क्या, इन टायरों के नीचे तो गाड़ी छिपी हुई है। देखो बच्चों, इतने बड़े बड़े टायर हैं इस गाड़ी के। ये कौन सी हो सकती है? चलो चलो बच्चों, हम ये सारे टायर यहाँ इकट्ठा कर लेते हैं। इसके नीचे भी गाड़ी है बच्चों। देखो कितने सुंदर टायर हैं इसके। अरे ये देखो, यहाँ तो सारे टायरों के नीचे गाड़ियाँ छुपी हुई है। देखो देखो बच्चों, ये देखो, यहाँ भी गाड़ी है। देखो बच्चों, कितने बड़े बड़े टायर। देखो देखो, यहाँ तो 4 गाड़ियाँ मिट्टी में दबी हुई है, और ये टायर पता नहीं बच्चों किस गाड़ी की हैं। चलो इन गाड़ी को हम मिट्टी से बाहर निकाल देते हैं। चलो चलो। ये देखो बच्चों, ये इतनी सुंदर गाड़ी कौन सी है? अरे अरे बच्चों, ये तो ट्रैक्टर गाड़ी है। देखो बच्चों, स्कोर्ट्स ट्रैक्टर कितना प्यारा है बच्चों। देखो, इसके टायर भी कितने जबरदस्त हैं। देखो बच्चों, कितना सुंदर ट्रैक्टर है। चलो इसे यहाँ खड़ा करते हैं। चलो बच्चों, अब इसकी मिट्टी साइड करके इसको बाहर निकालते हैं। देखो देखो बच्चों, ये कौन सी गाड़ी है? अरे ये भी ट्रैक्टर गाड़ी है। देखो बच्चों, जॉन डियर ट्रैक्टर। देखो कितना प्यारा ट्रैक्टर है बच्चों। इसके भी टायर कितने सुंदर लग रहे हैं। चलो इसे भी यहाँ खड़ा करते हैं। चलो चलो बच्चों, अब इसको बाहर निकालते हैं। ये देखो, ये पता नहीं कौन सी गाड़ी है। अरे ये भी ट्रैक्टर गाड़ी है बच्चों। देखो देखो, कितना सुंदर ट्रैक्टर है। मैसी ट्रैक्टर बच्चों, ये भी कितना सुंदर है। चलो इसे यहाँ खड़ा कर देते हैं। आगे देखते हैं बच्चों, ये कौन सी गाड़ी है। चलो इसके भी बाहर निकाल देते हैं। देखो देखो बच्चों, ये कौन सी गाड़ी है। अरे अरे, ये भी ट्रैक्टर गाड़ी है। फार्म ट्रैक्टर बच्चों। देखो कितना प्यारा फार्म ट्रैक्टर है। ये देखो बच्चों, यहाँ तो इतनी सारी गाड़ियाँ मिट्टी में दबी हुई थी। हमने इनको बाहर निकाल दिया, पर बच्चों ये चारों टायर यहाँ पड़े हुए थे। ये किसके हो सकते हैं? चलो इन्हें हम अपनी ट्रॉली में लोड कर लेते हैं और अपने साथ ले चलते हैं। आगे चलकर देखेंगे कि ये टायर किसके हैं, और साथ में हम बच्चों ड्राइवर के फोर्ड ट्रैक्टर को भी ढूंढना है। उन बदमाशों से वापस लेके आना है। चलो चलो ड्राइवर, जल्दी से आगे चलो। अरे अरे ड्राइवर, यहाँ देखो, यहाँ तो एक खड्डे में 2 टायर पड़े हुए हैं। देखो बच्चों, कितना बड़ा खड्डा है। अरे बच्चों, ये देखो, ऐसे टायर तो हमारी ट्रॉली में भी है। चलो उनको भी नीचे उतार लेते हैं। देखो देखो बच्चों, ये टायर तो उन टायरों के जैसे हैं। ये देखो, अरे यहाँ क्या है? अरे अरे बच्चों, यहाँ तो ट्रैक्टर गाड़ियाँ खड़ी हुई है। लगता है बच्चों ये इतने सारे टायर इन ट्रैक्टर गाड़ियों के हैं। चलो देखते हैं बच्चों। अरे ये फार्म ट्रैक्टर है। देखो इसके पीछे वाले टायर नहीं है बच्चों।
और ये देखते हैं ये कौन सा ट्रैक्टर है। आयशर ट्रैक्टर बच्चों, इसके भी पीछे वाले टायर नहीं हैं। चलो बच्चों इसको देखते हैं। ये देखो ये है HMT ट्रैक्टर बच्चों, इसके भी पीछे वाले टायर नहीं हैं। देखो बच्चों इन तीनों ट्रैक्टर गाड़ियों के पीछे वाले टायर नहीं हैं। चलो चलो बच्चों इन टायरों को हम जल्दी से इन ट्रैक्टर गाड़ियों में अटैच कर देते हैं। चलो बच्चों 3, 2, 1। ये देखो बच्चों हमने इन तीनों ट्रैक्टर गाड़ियों को रेडी कर दिया। चलो बच्चों इनको हम सीधा कर देते हैं। ये देखो देखो बच्चों तीनों ट्रैक्टर गाड़ियां रेडी हो गई। अरे अरे ड्राइवर जल्दी से चलो, पता नहीं बदमाश उस ड्राइवर का फोर्ड ट्रैक्टर कहाँ लेकर गए हैं। चलो जल्दी। अरे अरे ड्राइवर रुको रुको, ये देखो यहाँ तो टायर पड़ी हुई हैं। अरे इस टायर के ऊपर तो शेर बैठा हुआ है। अरे अरे बच्चों ये तो हमें ड्राइवर के फोर्ड ट्रैक्टर के टायर लग रहे हैं। देखो देखो ड्राइवर तुम्हारे फोर्ड ट्रैक्टर के टायर पर तो शेर बैठा हुआ है। चलो चलो बच्चों हम टायर को जोर से हिलाते हैं और वो शेर नीचे गिर जाएगा। हम तब टायर उठाकर भाग जाएंगे यहाँ से। चलो चलो बच्चों ये देखो, अरे अरे गिर गया। देखो बच्चों शेर तो नीचे गिर गया। चलो जल्दी से टायरों को हम लोड कर लेते हैं। चलो ड्राइवर जल्दी से यहाँ से भागो, कहीं शेर हम पर हमला ना कर दे। चलो चलो भाग चलते हैं यहाँ से। देखो बच्चों उन बदमाशों ने टायर यहाँ फेंक दिए थे और उन टायर पर फिर शेर ने कब्जा कर लिया था। अरे अरे ड्राइवर ये देखो यहाँ पे तो मिट्टी का ढेर हमारे आगे आ गया। देखो बच्चों ये तो बहुत बड़ा मिट्टी का ढेर है। अरे बच्चों हमें लगता है इसके अंदर कोई चीज छुपी हुई है। चलो बच्चों मिट्टी को साइड करके देखते हैं कि यहाँ पे क्या है। अरे अरे बच्चों ये देखो ये तो ड्राइवर का फोर्ड ट्रैक्टर है। देखो बच्चों बदमाशों ने ड्राइवर के फोर्ड ट्रैक्टर को यहाँ मिट्टी में छुपा दिया। देखो देखो बच्चों कैसे कितनी ज्यादा मिट्टी फोर्ड ट्रैक्टर के ऊपर डाल दी। चलो बच्चों इसको हम मिट्टी से बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों ये तो फोर्ड ट्रैक्टर ही है ड्राइवर का। देखो देखो बच्चों इसके आगे और पीछे वाले दोनों साइड के टायर नहीं हैं। ये देखो बच्चों ड्राइवर हमने तुम्हारे फोर्ड ट्रैक्टर को बाहर निकाल लिया। उन बदमाशों ने तो इसे मिट्टी में दबा दिया था। चलो बच्चों अब हम इसके टायर को अटैच कर देते हैं। चलो चलो ये देखो बच्चों फोर्ड ट्रैक्टर के आगे वाले टायर तो हमने अटैच कर दिए। चलो चलो ड्राइवर जल्दी से जाओ और तुम्हारे फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली और पीछे वाले टायर यहाँ ले आओ, हम फोर्ड ट्रैक्टर में अटैच कर देंगे। चलो चलो ये देखो बच्चों ड्राइवर टायर और ट्रॉली यहाँ ले आया है। चलो बच्चों अब फोर्ड ट्रैक्टर के हम पीछे वाले टायर भी अटैच कर देते हैं। चलो चलो ये देखो बच्चों फोर्ड ट्रैक्टर के पीछे वाले टायर भी अटैच हो गए। देखो देखो बच्चों ड्राइवर का फोर्ड ट्रैक्टर हमने रेडी कर दिया। चलो ड्राइवर इसकी ट्रॉली भी हम अटैच कर देते हैं। चलो चलो ड्राइवर तुम यहाँ बैठो अपने फोर्ड ट्रैक्टर के ऊपर। ये देखो बच्चों ड्राइवर भी अपने फोर्ड ट्रैक्टर के ऊपर बैठ गया है। चलो चलो बच्चों हम अपने जॉन डियर और स्वराज ट्रैक्टर को लेकर जा रहे हैं। हम तो फोर्ड ट्रैक्टर को ढूंढने आए थे, ड्राइवर की हेल्प करने आए थे। चलो बच्चों बाय, राधे राधे।